हेलो फ्रेंड, गुड आफ्टरनून। आप लोग कैसे हैं? उम्मीद करता हूं कि आप लोग खैरियत से होंगे। हमारे यूट्यूब चैनल पर आप लोगों का स्वागत है। आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि जब हम बाइक को चलाते हैं, जैसे हम एस्केलेटर लेते हैं तो बाइक से एक आवाज़ आती है, को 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 इस तरह का आवाज़ आती है। तो बाइक में वो कौन सा आवाज़ रहता है फ्रेंड? जैसे हम एस्केलेटर लेंगे 1 नंबर दे करके 2 नंबर दे के, तो को टाइप का आवाज़ आता है। तो वो किस चीज़ में आवाज़ रहता है? सबसे पहले तो ये आप देख रहे हैं, इसका नाम है जीपीडी पेनियन। अगर ये हमारा ख़राब हो जाएगा तो इनसे क्या पता लगेगा कि कोको का जो आवाज़ आता है वो सबसे पहले होता है जीपीडी पेनियन का। अगर आप इसे चेंज कर दिए तो ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। ठीक है, ज़्यादातर इसी में प्रॉब्लम होता है। और दूसरा जो प्रॉब्लम होता है, अगर आप जीपीडी चेंज कर दिए तो मान लिया फिर भी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हो रहा, तो प्रॉब्लम जो होता है इस हाउजिंग में। हाउजिंग क्या हो जाती है कि प्ले हो जाती है। इसमें तो हल्का प्ले है। तो देखिए, इसको जब आप इस तरह से हिलाइएगा तो ये प्ले हो जाती है, इसका रबड़ कट जाता है। ये जब खोलिएगा तो इनके अंदर रबड़ होता है, रबड़ ये कट जाता है, जिसके वजह से कैसा आवाज़ आता है, को। जैसे एस्केलेटर हम देंगे तो बाइक से आवाज़ आती है को टाइप का। एक तो सबसे पहले जीपीडी पेनियन चेंज करके देखें, उनसे सॉल्व हो गया तो ठीक है। अगर सॉल्व नहीं हुआ तो आप हाउजिंग को रिपेयर करवा लें या फिर नया डलवा लें। अगर रिपेयर करवाइएगा तो कम खर्चे में हो जाएगा, नया डलवाइएगा तो कुछ बजट ज़्यादा होगा। इन दोनों करने के बावजूद अगर प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हुआ तो वो तीसरा होता है बैरिंग। अगर इंजन का कोई भी बैरिंग टूट जाएगी तो आवाज़ आएगी को टाइप का। कोई भी इंजन का एक बैरिंग टूट जाने के बाद, क्योंकि सबटा सही से घूम नहीं पाती है, अप डाउन करती है, जिसके वजह से साउंड आता है को। स्प्लेंडर में ज़्यादातर मेन चेम्बर में बैरिंग टूट जाती है, उसका भी कभी कभी आवाज़ आता है। तो फर्स्ट नंबर में आपको जीपीडी चेंज करना है। अगर को टाइप का प्रॉब्लम हो बाइक में तो फर्स्ट नंबर जीपीडी, सेकंड नंबर आप हाउजिंग देखें। अगर ये दोनों से भी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हुआ तो थर्ड नंबर आप इंजन खोल करके आप बैरिंग चेक करें, बैरिंग ज़रूर टूटा हुआ होगा। इन 3 के अलावा और कोई प्रॉब्लम नहीं होता है फ्रेंड, ज़्यादातर यही तीनों में होता है। फ्रेंड, अगर ये हमारा वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक करें, सब्सक्राइब करें और हमारे चैनल को सपोर्ट करें। फिर मिलेंगे अगले वीडियो में।